एक शांत और गहरी नदी थी जिसके पानी में आसमान का नीला रंग झिलमिलाता रहता था। उसी नदी में एक नाव से एक बुजुर्ग साधु यात्रा कर रहे थे। साधु के पास एक रहस्यमय सुनहरा अंडा था। उन्हें लगा कि ये अंडा बहुत भारी है और यात्रा में बाधा बनेगा, इसलिए उन्होंने बिना सोचे समझे वो अंडा नदी में छोड़ दिया। अंडा पानी में गिरते ही धीरे धीरे बहने लगा। कभी लहरें उसे ऊपर उछालती तो कभी भंवर उसे नीचे खींच लेते। कई मछलियां उसे देखकर डरकर दूर हट जाती, मगर किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। बहते बहते वो अंडा नदी के किनारे एक बूढ़े कछुए के पास आकर रुक गया। कछुआ वर्षों से उसी किनारे रहता था। उसका कोई परिवार नहीं था। जब उसने अंडे को देखा तो उसके मन में दया जाग उठी। उसने सोचा, ये अंडा बेकार नहीं है, इसमें किसी जीवन की उम्मीद छुपी है। कछुआ बड़ी मेहनत से नदी किनारे मिट्टी और पत्तों से एक सुरक्षित स्थान बनाता है। वो अंडे को धूप, ठंड और बारिश से बचाता है। खुद भूखा रहकर भी वो अंडे की रखवाली करता है। दिन रात बीतते गए, ऋतुएं बदली। 1 साल पूरा हो गया। एक सुबह अंडे में हल्की सी दरार पड़ती है। कछुआ उत्सुकता से देखता रहता है। थोड़ी देर में अंडा टूटता है और उसमें से एक चमकदार सूर्य पक्षी का बच्चा निकलता है। उसके पंखों से हल्की हल्की है और उसमें से एक चमकदार सूर्य पक्षी का बच्चा निकलता है। उसके पंखों से हल्की हल्की गर्मी निकल रही थी, जैसे सूरज की किरणें हों। कछुआ उसे अपने बच्चे की तरह पालता है। वो उसे नदी का पानी पिलाता, आसपास के फल लाकर देता और खतरे से बचाता। सूर्य पक्षी भी कछुए को अपना पिता मानने लगता है। समय के साथ सूर्य पक्षी बड़ा होने लगता है। उसकी ताकत बढ़ती जाती है, लेकिन वो अपनी शक्ति को समझ नहीं पाता। एक दिन उत्साह में आकर वो अपने पंख जोर जोर से फड़फड़ाता है। अचानक उसके पंखों से निकली आग आसपास की सूखी घास में लग जाती है। आग तेजी से फैलती है। कछुआ कुछ समझ पाता उससे पहले ही उसका आश्रय, उसका सुरक्षित स्थान सब जलकर राख हो जाता है। नदी का किनारा काला पड़ जाता है। आग बुझने के बाद कछुआ राख के बीच खड़ा रहता है। उसकी आंखों से आंसू बहते हैं, लेकिन वो कुछ कहता नहीं। सूर्य पक्षी शर्म से झुक जाता है। उसे पहली बार एहसास होता है कि उसकी एक ललती ने कितनी बड़ी तबाही मचा दी। वो कछुए के पास जाकर कहता है, मैंने आपको दुख दिया, आपकी सारी मेहनत जला दी। कछुआ धीमी आवाज में जवाब देता है,